ब्रिजेश मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई, प्लीज फोन उठा लो ना। ब्रिजेश मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई, प्लीज फोन उठा लो ना। ब्रिजेश मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई, प्लीज फोन उठा लो ना। मैं इस चैनल पर आपके नाम का अलग अलग पार्ट में अच्छी अच्छी रिंगटोन बनाकर लाने वाला हूं, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा लीजिए। और दोस्त वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।